अरे इस ड्राइवर को 1 घंटा हो गया, ट्रेन चला क्यों नहीं रहा? रुक साले तेरी तो चलेगा थोड़ा टाइम रुक जाओ। हाँ बोल क्या हुआ? सर ये ड्राइवर ओ ट्रेन भाई नहीं चला रहा, अब आप साहब ही कुछ कर स्पीड सकते तो हो। देखो भाई पुलिस इसमें वाले मैं तो का। कुछ नहीं कर सकता, लेकिन हाँ सिंघम सर जरूर कर सकते हैं। रुको सिंह अभी बुलाओ, बुलाता हूँ। सिंघम हेलो सर सर, बुलाओ। जल्दी से ट्रेन की पटरी पे आ जाओ, आज हमें आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। हाँ भाई क्या हो गया? ओ अरे सर, भाई मेरे को इस ट्रेन साहब में बैठे क्या 1 घंटा हो स्पीड है गया, ट्रेन इनका। चला ही नहीं रहा ड्राइवर। अरे तुम दोनों में दिमाग नहीं है क्या? तुम दोनों एक बार मेरे साथ चलो। चलो चलो। अच्छा वाह सिंघम सर लेके जा रहे हैं। ये देखो, जब ट्रेन में इंजन ही नहीं लगा हुआ तो ट्रेन चलेगी कहाँ से? तो सर फिर अब किसी को इलाज होगा इस हाँ ट्रेन को देखो चलाने अब भी का। सर ने एक दिमाग इलाज लगाया। है, जैसे ही लोग नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएंगे ये ट्रेन बिना इंजन के चल पड़ेगी। ठीक है विश्वास नहीं होता तो बिना दबा के देख इंजन लो। के